Yes, it's my first web series. In fact, it's my first, it's my acting debut actually. I have never acted. I've only danced till today. And it's my acting debut, so I'm very excited. And I really know how funny it is. I know what happens in there, what the story is and all. And I can't just wait to watch it with everybody else because I know it's going to be super fun. It is a difficult genre because it's easier to make people cry, but hasana thoda mushkil hota hai. But and no doubt I was very nervous kyunki mere sath screen space bhi kaun share kar rahe the, sab acting ke jo those veterans jo maharathis bolte hain unko, Shreyas, Kiku, Chunky wagera. I mean, it was amazing that they were so patient with me and there was so much give and take happening. I think इतनी energy उनकी मेरे में मुझ पर rub on हुई and उतना मुझे सीखने को मिला उनसे कि I think I could manage and rest I don't know, my audience will tell me once they watch. So how was your working experience with them? I don't think मुझे इससे better acting debut का opportunity मेरे लिए हो सकता था considering A it's on all Balaji, they are the biggest content providers of this country. Biggest platform I got for my debut. Our director Faraz Hamji ji, who is so amazing, and then comes Paritosh Painter, jinke plague pe ye based hai. Aur coincidentally maine ye play dekha tha and it is one of my most favorite plays. Aur jab ye mujhe offer hua, there was no ways I could say no. And but then with Shreyas and Kiku and Mansi and Chunky and everybody else, it was just one big party. So like sabne kya kya tips di aapko comedy ke liye? Mera pehle unhone comedy shoot kar chuke hain, to aapko kaise kaise tips mile agar aap bata? Unhone definitely mujhe comfortable kiya aur uske baad they just asked me to be myself because I think I'm a funny girl. You know, when I'm nervous, I've become very serious. So they said, don't be nervous, just be yourself. And I think in the first 1 hour only, itna zyada माहौल सेट पे अच्छा था बिकॉज वी वर शूटिंग अ कॉमेडी. माहौल अच्छा था, हंसी मजाक हो रहा था, तो ऐसे सुबह से लेकर रात कब हो जाती थी पता ही नहीं चलता था. एंड जस्ट इट वॉज जस्ट सो नेचुरली कमिंग एंड वी आर हैविंग सो मच फन. सो आई थिंक दे आई मीन दे टॉट मी अ वेरी बिग लेसन, यू गॉट टू बी योर सेल्फ. ओके, सो अब मेरा प्रॉब्लम ये है कि बेबी एक ऐसा शब्द होता है कि एकदम जबान पे चढ़ा हुआ है. तो कभी कभी मैं अपने स्टाफ को भी बेबी बुला देती हूँ, मैं अपने डॉग को भी बेबी बुलाती हूँ, मैं अपनी माँ को भी कभी बेबी बुला लेती हूँ, अपने पापा को भी बेबी बुलाती हूँ. सो आई थिंक बेबी इज़ अ वर्ड दैट वेरी नेचुरली कम्स आउट. सो हस्बैंड को मैंने कभी गिना तो नहीं है, बट आई थिंक ऑल डे 1000-2000 बार तो बोल ही देती हूँ. That's the idea, no? Yeah. And it had to be because the show is so funny. So jo title hota hai, it has got to live up to the show's So I think it is funny. And when I heard of the title, I said isse better title nahi ho sakta tha hamare show ke liye. And why it is named Baby Come Na, you'll come to know when you watch it. Thank you guys. Oh, I'm super excited. See, I worked with Paritosh for years now. मैंने उनके साथ बहुत सारे plays किए हैं, हिंदी, इंग्लिश, बहुत सारे plays. And he is a very dear friend also for years. So for me, it's like ये उनका एक प्ले देखना है मुझे, जो वेब सीरीज़ में कन्वर्ट हो चुका है. एंड द टीम इज़ रियली वेरी गुड, आई एम वेरी एक्साइटेड, क्योंकि श्रेयस के साथ मैंने पेइंग गेस्ट नाम की एक फिल्म की थी. तो आई नो श्रेयस इज़ सच अ वंडरफुल एक्टर एंड ही इज़ वेरी गुड इन कॉमेडी. कीकू ऑफकोर्स, यू नो ही इज़ अ ब्रिलियंट एक्टर. एंड सो कीकू, चंकी, Shreyas and of course Shefali and Mansi. So definitely looking forward to this entire series.
baby Kamna, and so typical of Pari. funny name hai, so Pari ke har ek project ka naam aisa hi kuch hota hai, and I think it's very funny. It's got a kind of a so I won't comment on any of that, but I just want to see the show, and I wish everybody, cast, crew, the production, all Balaji, Paritosh Painter, and everybody who has made the show, all the very best. Main yahi kehna chahungi ki ye show bahut badhiya chale, logo ko bahut pasand aaye, and comedy is a very difficult genre, you know, script wise, for actors also. तो ये लोगों को बहुत पसंद आया. आई एम ओनली होपिंग दैट कि बहुत अच्छा चले, एंड बहुत सारे सीजन ये लोग करें आगे जाके. सो ऑल द बेस्ट टू द एंटायर टीम. आई हैव डन वन कॉल वर्जिन विमेन डायरीज. आई एम डूइंग अनदर वन प्रोबेबली वेरी सून, एंड या See, there's so much content being made. There's immense content being made. Abhi to television bhi hai, web series, short films. There's so much, you know. And आपको इतना चॉइस है, आपके पास बहुत चॉइस है. अगर आपको लगता है कि आपको कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, या आप फैमिली के साथ नहीं देख पा रहे हो, एंड इट्स क्वाइट अ यू नो शो वेर यू नो जस्ट यू वांट टू वॉच इट अलोन, सो देर इज़ चॉइस फॉर एवरीबॉडी, यू नो. सो आपके जो क्वेश्चन आपने मुझसे पूछा, उसका यही जवाब है कि आपके पास बहुत कॉन्टेंट है हर मीडियम में. आप चॉइस कर सकते हो, आपको नहीं देखना है आप मत देखो, लेकिन जिसको देखना है उसे तो देखने दो. बिग बॉस 12 को लेके क्या कहना चाहेंगे? हाय राम, अभी उसका क्वेश्चन यहाँ क्यों है? या सो देख रही हूँ, मज़ा आ रहा है, एंड या दैट्स इट. सो आई एम वॉचिंग इट, आई एम एंजॉयिंग इट, दैट्स इट. थैंक्स. हाय. देख रहे हैं. अब आ जाए इधर.
ये ना हाँ स्टैंड पर विल हाँ लेट हिम टॉक आई विल बी हिज आपको क्या बोलना नमस्कार ये कुछ पूछेंगे कि मैं यूं ही कुछ बोल दूं अच्छा हाँ एक्साइटेड तो काफ़ी हैं क्योंकि वेब सीरीज़ तो ये मेरी पहली है मैंने अपने जीवन में काम किया है काफ़ी लेकिन वेब सीरीज़ ये मेरी पहली है तो इसलिए काफ़ी एक्साइटेड हूँ क्योंकि ये फॉर्मेट मेरे लिए ज़रा अलग है नया है और लेकिन इन्जॉय भी बड़ा किया है शूट करके तो बहुत मज़ा आया है इसलिए अब मैं अपने आप को देखना भी चाहता हूँ तो हाँ बहुत ही मुश्किल था इनफैक्ट इनके बारे में बात करूँगी क्योंकि जब सुना था शेफाली से ऑफकोर्स यू नो वी डन कॉन्सर्ट्स टुगेदर बिफोर बट कीकू जी का नाम जब मुझे पता चला मेरी एक फ्रेंड है सुचित्रा उन्होंने मुझे बहुत बताया इनके बारे में कितने उम्दा एक्टर हैं कैसी एक्टिंग करते हैं बहुत डर लगा था इस शो को मेरा पहला सीन जो आपके साथ था 5 पेज का बट आई थिंक आई नेल्ड इट एंड आई थिंक इट वाज गुड बट सिंगिंग और एक्टिंग बहुत ही अलग चीज़ें हैं बट आई विल से कि इस सेट पे एक्ट करके एक्साइटमेंट उतनी थी जितनी स्टेज पे आती है क्या बना रैपर हाँ उसके लिए मुश्किल यही था कि मुझे गाना वाना बिल्कुल नहीं आता लेकिन मुझे बहुत विश्वास दिलाया मेरे डायरेक्टर जी हैं पराज जी ने कहा कि मैं गाना गा सकता हूँ जो नहीं नहीं लेकिन ये पार्ट आपके लिए है सर क्योंकि गाना मैं बिल्कुल नहीं गा सकता और रैपिंग में मतलब वो बीट के ऊपर पहली बात तो आप लाइनें याद रखो पूरे गाने की ऊपर से आप उसे बीट पर गाओ तो ये बहुत मेहनत वाला काम था मेरे लिए लेकिन हमारे डायरेक्टर सर की वजह से मैं ये कर पाया अब बाकी आप देखेंगे शो में मैंने 3 दिन पहले ट्रेनिंग क्लासेस रखी थी मैं इतना कहना चाहूँगी दैट ही वाज वेरी वेरी नाइस एंड सेंसिटिव मेरे साथ काफ़ी 10 या 12 रिहर्सल्स की थी एक बहुत ही लंबा सीन है इनके साथ एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल फॉर दैट मोस्ट वेलकम लेकिन वेरी फ्रैंकली आई थिंक खाली हम यही कहते हैं कि कॉमेडी अगर की नहीं है पहले इसका ये मतलब नहीं है कि उनको टाइमिंग की जानकारी नहीं है मतलब फॉर बोथ ऑफ देम वेरी फ्रैंकली दे वर सो देयर विद द सीन दे वर सो गुड विद देयर टाइमिंग सो तो मुझे बड़ा मज़ा आया क्योंकि हमेशा यही होता है कि नॉर्मली देखा जाता है कि कॉमेडी में आपने किसी को देखा नहीं है इसका ये मतलब नहीं है कि उन्हें जानकारी नहीं है या पता नहीं है वो तो अलग बात है कि उन्होंने वो चीज़ की नहीं है पर जब की तो दोनों ने बहुत अच्छी की और वो आप देखेंगे आपको पता भी चलेगा and his debut too on web the rapper yeah, babe yeah man and he's rapping yeah. like yo. you know he's yo yo तो शो वापस आ रहा है ये तो सच है और हम जल्द शूटिंग शुरू करेंगे और दिसंबर में एग्जैक्ट डेट अभी फिक्स नहीं हुआ है लेकिन दिसंबर में शो लॉन्च भी हो जाएगा और ये द कपिल शर्मा शो पार्ट 2 ही कहलाएगा सीजन 2 और हमने फॉर्मेट में बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं लाए हैं क्योंकि जो फॉर्मेट लोगों को पसंद आ रहा था लोगों को अच्छा लग रहा था तकरीबन फॉर्मेट वही रखा है वही सेलिब्रिटी इंटरेक्शंस होंगे ऑब्वियसली कुछ और कलाकार ऐड हो रहे हैं तो उनके नए नए कैरेक्टर्स बनेंगे हम भी जो कैरेक्टर्स पहले प्ले करते आए हैं उन्हें छोड़ के कुछ नए कैरेक्टर्स प्ले करेंगे तो ये मिक्स एंड मैच है थोड़ा लेकिन फॉर्मेट लार्जली काफ़ी हद तक वही है जो पहले था और लोग पहले उसको इतना प्यार कर रहे थे तो हम उम्मीद करते हैं कि फिर वापस उतना ही प्यार मिलेगा एज ऑफ नाउ तो नहीं थैंक यू हेलो सर आई एम वेरी एक्साइटेड परितोष का कोई भी प्ले होता है या फिल्म होता है एक्साइटमेंट दिख रही है हर जगह पे उसके सारे दोस्त ऐसे उसके लिए जान छिड़कते हैं
एंड कॉमेडी में परितोष का कोई हाथ नहीं पकड़ सकता. सो आई एम वेरी एक्साइटेड. आई हैव सीन द प्ले बट बेबी कम द टाइटल इज ओनली वेरी फनी एंड आई हैव सीन द प्रोमो. तो जो सब लोग की कास्टिंग है बड़ी ग्लैमरस लगती है. ऐसा डेविड धवन की पिक्चर है एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू सी एंटायर एपिसोड. दो आई एम नॉट पार्ट ऑफ द फिल्म बट आई एम पार्ट ऑफ परी'स गैंग. सो ऑल द बेस्ट टू ऑल बालाजी एंड एंटायर क्रू एंड यू गाइज रॉक इट. इट्स लुकिंग वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एंड आई एम श्योर इट्स गोना बी ग्रेट. पीपल विल लाइक इट. इफ समबडी कॉल्स मी आई विल डू इट. ये देख ऐसे प्रोड्यूसर आते हैं. ये इन लोग सुनते नहीं हैं. माई हाउस मेरे घर में टीवी चलता ही नहीं है. नेटफ्लिक्स ओनली लैपटॉप पे सारे सीरीज वेब सीरीज देखते हैं. सो इट्स अ वेरी नाइस थिंग. इट्स अ नेक्स्ट जनरेशन थिंग एंड वेरी सैड फॉर द टीवी प्रोडक्शन एंड ऑल. बट यू कैन व्हेन यू कैन वॉच ऑन द फोन यू कैन वॉच ऑन योर लैपटॉप. ईजी थिंग. एवरीबडी वॉन्ट्स वेरी ईजी थिंग. सो वेब सीरीज आर टेकिंग ओवर एंड आई नो द नाउ द कंटेंट इज मोर थ्रिलर सेक्स कॉमेडी एंड ऑल दीज थिंग्स. स्लोली स्लोली दे विल कम विद द न्यू सब्जेक्ट्स ऑल्सो. I am also waiting for it. My film completely. I am doing film called One Day with Anupam Kherji. And it's a very nice subject. So yesterday we had a last day shoot. So people will see me in that. My song is released recently. Kya Hua Tera Vaada as a singer. And now I'm coming up with second song. So keeping my finger crossed. And yes, you will see me very soon on TV also. Because there's 2-3 project is there. Jo pehle hit hoga. No, but initially I was following because Anupji was there and Anupji is like a family to me. And मुझे जब उन्होंने बोला वो जा रहे थे मुझे लगा अनूपजी आप क्या करोगे वहाँ पे, आप किसी से लड़ नहीं सकते. ही सच अ स्वीटहार्ट यू नो. नहीं मैं जा रहा हूँ तो आई वॉज रियली वंडरिंग. तो मैं बोलती थी ये पहनना वो पहनना. बट देन जब मैं सुनने लगी ये तो सबसे ज़्यादा हॉट सेलिंग वॉज अनूपजी एंड हिज पार्टनर. बट वॉट एवर आई नो अनूपजी he's not seeing anyone. He's a very nice guy and I love him. And Ranup ji, you did fantastic job in Big Boss. Love you. Thank you so much. Because I said yes for this web series, seeing the entire cast. I was the last minute cast, you know. So I was like, नहीं मुझे ये करना है because they are super, मतलब full top comedians हैं इसमें. So I wanted to be a part of this because they were like fantastic actors and it was madness on set. It was like total madness on set. So कितने preparations करी पड़ी आपको? Because comedy is not that easy. So like, and you're playing also a housewife. I'm playing a drunk housewife, you know. So I didn't really have to prepare. Honestly, I didn't have to really prepare. We just went with the flow. The scenes, they came, no? So we would just sit and just do a couple of rehearsals and impromptu, whatever it came, no? We just did that. So how was your experience with us? It was amazing. It was amazing. It was fun. Shreyas, Kiku and Chunky Sir and then Mansi and they were fun. Mansi, Shafari, they were fun. It was fun on set. It was madness. Like, I don't see it right now. Oh, they were very, everybody was so cooperative. Everybody was kind of, you know, improvising each and everybody's, you know, they were looking at, kachi achha lagi ko, let's do this, you know. So everybody was helpful, you know. Everybody would add their add-ons like, ye achha lagi, let's do this, this is a good one, you know. So everybody were very cooperative. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sorry. I'm supposed to take the purse. Oh, I was talking about you. Thank you. Thank you.
एक कंप्लीट छिछोरा कैरेक्टरलेस बंदा प्ले कर रहा हूँ, तो मेरी एक्साइटमेंट के लेवल आप समझ सकते हैं। इसके लिए प्रिपरेशन में मैंने बहुत टाइम गुजारा, आई मेट अ लॉट ऑफ दीज चीट्स, टू टाइमर्स, फ्लर्ट्स, और बहुत सारा होमवर्क किया मैंने उनके साथ में। एंड देन फाइनली परितोष ने मुझे बहुत हौसला दिया, ही सेड कि डोंट वरी, तू मेरी तरफ देख, सब सीख जाएगा। That's how I learned and that's how I perform. It's like, you know, वो होता है ना कि हम अक्सर जब पार्टी में जाते हैं, so we end up seeing one guy, ऐसा होता है, and then we say कि इसके साथ ये इतनी खूबसूरत लड़की क्या कर रही है। तो बेबी कम नाम में एग्जैक्टली वैसी सिचुएशन है कि यार ये इसके साथ ये दो खूबसूरत लड़कियाँ क्या कर रही हैं। बट टू बी ऑन अ मोर सीरियस नोट, व्हेन आई वाज अप्रोच फॉर दिस वन आई वाज वेरी एक्साइटेड बिकॉज वन, आई हैव नेवर प्लेड अ कैरेक्टर लाइक दिस बिफोर। सेकेंड, मैंने इस तरीके के, हमने ऑफकोर्स मैंने मराठी प्लेज भी देखे, हमने कुछ फिल्में भी देखी है जैसे यू नो साजन चले ससुराल हो या किस किस को प्यार करूँ, बट आई ऑलवेज विजुअलाइज कि मैं अगर प्ले करूँगा तो कैसे करूँगा। So when I got a chance, I tried to play it more in the boy next door category. And like I said, कि ऐसा बंदा कि जिसको देख के surprise लगे कि इसके साथ दो लड़कियाँ क्या कर रही है। And so he is not only their boyfriend, he is their spot boy, he is their driver, he is their cook, he is their servant, he is everything. So that's how I wanted to portray it. But we had a blast shooting this one. Thanks to my producer friend Paritosh, and thanks to my writer director Farhad Samji. And thanks to all these wonderful people that I was working with, Kiku and Chunky and Shefali and Manasi. So बहुत मज़ा आया करके, I hope जितना हमने enjoy किया आप सब भी उतना enjoy करेंगे। Actually, yes, song is in fact written and sung by Farhad himself. बट बेबी कम ना मेरे ख्याल से टाइटल क्या करे और शूट करते करते वो जो टैग लाइन बन गई कि मैं बार बार उनको कहते रहता हूँ कि बेबी कम ना, सो उससे हमने सोचा कि चलो यही टाइटल रख देते, इट्स साउंडिंग प्रीटी कैची, बट या आई मीन इट इट्स साउंडिंग रियली गुड, सो आई एम हैप्पी यू गाइस लाइक इट। द यू एस पी ऑफ द शो इज द राइटिंग, जिस तरीके से फराद ने इसको लिखा है वो बहुत मज़ेदार है। एंड आई पर्सनली लाइक टू कॉल इट अ वेरी लाइट हार्टेड नॉटी कॉमेडी, सो देर इज ऑलवेज अ थिन लाइन बिटवीन बींग नॉटी एंड बींग वल्गर। सो वी मेड श्योर कि हम वल्गैरिटी की तरफ बिल्कुल ना जाए, उसको नॉटी रखे, वो कहता कुछ है, अब लोग जैसा समझना चाहते हैं वैसा समझ सकते हैं, बट उसने लिखा बड़ा अच्छा है, बड़ा प्यारा है। एंड उसने जिस तरीके से इसका पेस मेंटेन किया है, इट इज़ अ वेरी एक्सट्रीमली फास्ट पेस्ड नरेटिव, सो आप सोचते सोचते कब खत्म हो जाता है एपिसोड आपको पता भी नहीं चलता। सो दैट इज़ द यूनिकनेस अबाउट द शो। नहीं, उन्हीं के लिए तो सारा चल रहा है, यू नो दे लाइक वॉचिंग मी इन कॉमेडी, दे वॉन्ट मी टू डू कॉमेडी, आई पर्सनली एन्जॉय डूइंग कॉमेडी, सो आई रियली वॉन्ट टू थैंक देम फॉर ऑल द लव, ऑल द अफेक्शन, ऑल द एनकरेजमेंट दैट दे कीप गिविंग मी। हैविंग सेड दैट, देर आर कपल ऑफ फिल्म्स कमिंग नेक्स्ट ईयर विच आर नॉट कम्प्लीटली इन द कॉमेडी स्पेस, वन इज़ अगेन लाइट हार्टेड फैमिली ड्रामा एंड द अदर वन इज़ अ थ्रिलर। So for the first time I'm attempting a thriller genre after a really really long time, so I hope people like it and people enjoy it. Fir bhaiya ji super hit hai, Priti Desai, Priti Zinta, Priti Zinta, oh lovely yaar, I mean she is so full of energy ke set pe wo aate hi mahol hi change kar deti hai, so kya hai ये ना बहुत बहुत परेशान करता है बेबी, ऐसे ये सब अच्छी बातें बोल रहे हो, हम अच्छी तरह परेशान, नाइस वे, नाइस वे। So I was just talking about you and nobody else. I hope all good things. Yeah, yeah, all good. Haan, baby. And you are full of energy and you are like, you know, upset pe aate hi kaise mahol change ho jata hai. So only talking about you. Baby, you're so sweet. I hope Manasi is not here. Yeah, thank you guys. Thank you so much. You can continue, darling. All yours. हमारे बेबी के असली बेबी आ गए।
किसको बाइट करने का? नहीं नहीं मैं को जाने दे। पी वाई टी वाली थी। ओके ओके पापा चंकी जी क्या सॉरी तो यहां पर फर्स्ट वेब सीरीज है। आई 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 तो यहां पर फर्स्ट वेब सीरीज से तो आप कितने एक्साइटेड हैं ये वेब सीरीज? मैं वेब में फंस गया हूं नॉट कॉम वेब द वेब वेब नहीं बहुत मज़ा आ रहा और मुझे मौका मिला है टू वर्क विद ऑल्ट बालाजी एकता के साथ मैं सेकंड टाइम काम कर रहा हूँ। मैंने एक पिक्चर की थी उनके साथ क्या सुपर कूल है हम बहुत इन्जॉय किया था एंड यस आई एम डूइंग बेबी कम ना मज़ा ना बाबूराव ले ले पिक्चर मत आई मीन वेब सीरीज मत पिलाम्बर नॉट प्लम्बर पिलाम्बर वो ऐसा प्लम्बर है कि अगर कुछ रिपेयर करने जाता है तो ख़राब हो जाता है मीन्स बहुत ही अजीब प्लम्बर है और हर ताले की चाबी है उसके पास बट ये घर में बहुत बुरी तरह फंस जाता है आई मीन थोड़ा पागल हो जाता है बेचारा आया था कुछ करने और कुछ और करके निकल जाता है मस्त पर्सनली आप कौन से पर्सनली की बात कर रहे हो मैंने खाना बहुत इन्जॉय किया सेट पर बहुत अच्छा खाना मिलता था कंपनी भी बहुत अच्छी थी बस और डायरेक्टर बहुत अच्छा था बराद भाई उसके साथ तो मैं दोबारा काम कर रहा था आई हैव डन हाउसफुल 3 विद हिम एंड एकता इज़ द बेस्ट प्रोडक्शन यूनिट तो बहुत ख्याल रखती है तो आई एंजॉयड माय सेल्फ बहुत ट्रिकी क्वेश्चंस पूछे हैं आपने मैंने कितना एंजॉय किया हाउसफुल फोर की शूटिंग चालू है कभी रुकी नहीं नहीं ऐसे कुछ नहीं हुआ मुझे लगता है ही वॉज अवे ट्रैवलिंग और जब आए तो सीधा शूटिंग शुरू किया ऐसे ही उन्होंने रुका ही नहीं शूटिंग मेरे हिसाब से बेबी कम ना हाँ वैसे एक फैमिली शो है आप अपने फैमिली के साथ देख सकते हैं लेकिन अलग अलग रूम में नहीं देखो आजकल क्या हो गया एंटरटेनमेंट ऐसी चीज़ हो गई कि आप किसी भी घर में जाओ शायद एक प्रोग्राम सब लोग साथ में देखते हैं बाकी सब लोग अपने प्रोग्राम अपने लैपटॉप पे देखते हैं फ़ोन पे देखते हैं यू नो आईपैड पे देखते हैं तो स्क्रीनिंग अभी स्पेशली वेब स्क्रीनिंग एक इंडिविजुअल एक्सपीरियंस हो गई है अब दोनों को बहुत अच्छा लगा वॉट अट्रैक्टेड मी मुझे इसका स्क्रिप्ट अच्छा लगा मिनी सीरीज थी और कोई अपना दिमाग नहीं यूज़ करना पड़ता रियली सी इट एंजॉय लाफ योर गट्स आउट एंड या एंजॉय थैंक यू मैं चलूँ कुत्ते के साथ I hate it anyway. Yeah. Yeah.
आई एम सुपर एक्साइटेड क्योंकि मेरी जो पार्टनर्स की पूरी टीम है वही उन्हीं का प्रोडक्शन है, आर्टिस्ट भी आधे से ज़्यादा उधर के हैं। इनफैक्ट मैं भी ये करने वाली थी लेकिन मेरे कुछ हेल्थ इश्यूज़ की वजह से मैं ये कर नहीं पाई, तो आई एम रियली एक्साइटेड टू सी कि मैंने क्या मिस किया है। एंड आई थिंक इट्स कॉमेडी, इट्स फन, इट्स अ लिटिल यू नो लाइक अ नॉटी कॉमेडी, तो आई लाइक इट। आई एम जस्ट वेटिंग कि मैंने जैसे सोचा ये वैसे है कि नहीं। कैसे कैसे टाइटल आके गए अपने पास, यार इस टाइम सबसे क्लीन टाइटल है ये बेबी कम ना, उसमें क्या है, आई आई थिंक इट्स कूल। सो लाइक आप नेक्स्ट कब नजर आएंगे, बिकॉज अभी बिग बॉस के लिए जी, तो कौन से नए प्रोजेक्ट पे आप काम कर रही हैं या आपको ऑफर मिला है? मैं ऑफर तो आ रहे हैं लेकिन बिग बॉस का सीजन जब तक खत्म नहीं हो जाता आई थिंक आई विल हैव टू सिट एंड रिलैक्स एंड हैव फन। प्लानिंग फॉर द वेब सीरीज? I am actually, मुझे कोई इंटरेस्टिंग अगर कोई सीरीज़ के लिए ऑफर आई तो आई थिंक दैट्स द नेक्स्ट थिंग, एवरी आर्टिस्ट इज गोइंग फॉर इट एंड आई एम जस्ट लुकिंग फॉर अ गुड सीरीज टू कम आउट। सो न्यूज़ आ रही है कि आप घर के अंदर वापस जाने वाली है, अच्छा ये सच है? मतलब आई डोंट नो। बिग बॉस का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, मेरे लिए बहुत अच्छा था, और एक्चुअली जो भी बोलना था मैं इतना बोल चुकी हूँ बिग बॉस के बारे में, दैट आई रियली डोंट नो व्हाट आई कैन शेयर मोर, बट इट्स एन एक्सपीरियंस। मुझे लगता है बिग बॉस के एपिसोड को बाहर से देखना और बिग बॉस के घर के अंदर जाना और उस पूरी रूटीन को जीना एक एक्सपीरियंस है, एंड यू हैव टू बी वेरी लकी टू बी अ पार्ट ऑफ इट, सो आई एम लकी। ठीक है, थैंक यू। आई एम एक्साइटेड बिकॉज परितोष इज़ माई वेरी ओल्ड फ्रेंड, कैंपस से जानती हूँ मैं उसे, और आई थिंक मोर देन 25 साल के ऊपर हो गए हम दोनों दोस्त हैं, और वी आर वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग फ्रेंड्स, पूरी फैमिली इट्स लाइक अ फैमिली, सो उसकी हर नई चीज़ में मुझे आना बहुत पसंद है। वी आर रियली फील प्राउड एज ही इज़ ग्रोइंग एंड आई होप कि वो ऐसे ही अच्छा करता रहे ज़िंदगी में, अच्छा लिखता रहे एंड नाउ ही इज़ बिकम अ प्रोड्यूसर ऑल्सो, सो आई एम वेरी हैप्पी। एक्चुअली उसका हिंदी प्ले जो था वो हमने किया था ट्रस्ट मी डार्लिंग, जिसमें मैं थी एंड मानव गोहिल एंड एवरीबॉडी वाज देयर, सो इट्स सो आई नो एग्जैक्टली द कंसेप्ट एंड एवरीथिंग एंड इट्स वेरी हिलेरियस एंड इट्स वेरी फनी, सो आई एम श्योर दैट पीपल विल लाइक। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर प्ले किया है तो मुझे उसके सीरियल में भी, बट आई एम डूइंग फ्यू थिंग्स विथ हिम विच अभी आपको बहुत जल्दी पता चल जाएगा। Yeah, there are few things I अभी डिस्क्लोज नहीं कर सकती। बिग बॉस का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, इट वॉज अ डिफरेंट एक्सपीरियंस, 93 डेज इज अ बहुत इट्स अ लॉन्ग टाइम, बट एक बार लेने के लिए अच्छा। Yeah, I'm very happy. I wish her good luck and hope her dreams come true. Okay, thank you so much. Hi. एक क्वेश्चन और मैडम, आप कौन सा दूध पीते हैं?